सलाम दोस्तों आप देख रहे हैं ये ऐसे नॉन स्टॉप नॉलेज जहां इल्म का सफर कभी खत्म नहीं होता आज हम आपको लेकर जा रहे हैं एक और हैरत अंगेज सफर पर जहां आप जानेंगे दुनिया के सात अजायबात में शामिल एक हैरत अंगेज यादगार मोजवलिस के मकबरा के बारे में क्या आप जानते हैं कि कदीम दुनिया के साथ अजायबात में शामिल मोजवलिस का मकबरा जिसे मोजविलियम ऑफ हाली कारनासीस कहा जाता है न सिर्फ अपने शानदार फिन तामीर की वजह से मशहूर था बल्कि ये इतना शानदार था कि इसने एक नया लफ्ज़ भी मुतारफ कराया मोजविलियम जो आज भी किसी अजीम और शानदार मकबरे के लिए इस्तेमाल होता है तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मोजविलिस कौन था उसका मकबरा क्यों और किसने बनाया इसकी तामीर में क्या खास बात थी और आखिरकार ये अजूबा दुनिया से कैसे मिट गया मोजविलिस कौन था मोजविलिस एक ताक़तवर हुक्मरान था जो चौथी सदी कब्ल मसी में कीरिया का बादशाह था जो कि मौजूदा तुर्की के जुनूब मगरबी इलाक़े में वाक़ था वो असल में फारसी सल्तनत के तहत एक मकामी गवर्नर था लेकिन इसने अपनी सल्तनत को काफ़ी हद तक आज़ाद बना लिया था मोजविलिस एक जहीन और शौकीन हुक्मरान था जिसे यूनानीफिन काफ़त और तमीरात से बेहद लगाव था वो चाहता था कि इसका नाम हमेशा तारीख़ में ज़िंदा रहे और उसके लिए इसने अपनी ज़िंदगी में ही अपने मकबरे के मंसूबे पर काम शुरू कर दिया था मकबरे की तामीर और मकसद मोज़विलिस की वफ़ा तीन सौ तिरपन कब्ल मसीह में हुई और उसके बाद इसकी बीवी और बहन आर्टिमिसिया दुवम ने इसकी याद में एक शानदार मकबरा बनाने का फ़ैसला किया आर्टिमिसिया न सिर्फ़ इसकी मलिका थी बल्कि मोज़वस की मौत के बाद खुद किरिया की हुक्मरान भी बनी इसने मकबरे की तामीर में कोई कसर नहीं छोड़ी और दुनिया के बेहतरीन माहरी तमीरात और संग को इस मंसूबे पर लगाया मकबरे की तमीर में शामिल मेमार और फनकार मोजविलियम की तमीर के लिए इस वक्त के मशहूर मुमारों को बुलाया गया जिनमें साटारस और पाईते नुमाया थे इसके अलावा यूनानी मुजस्मा साज बरियास लियूकारेस और तीमोतीस ने इसकी आराइश में हिस्सा लिया इन चारों सम तराशों ने मकबरे की दीवारों पर हैरत अंगेज़ मुजस्मे और नक्शो निगार बनाए जो इस दौर की फ़नकारी का शाहकार समझे जाते मोज़विलिस के मकबरे का डिज़ाइन और साख्त ये मकबरा अपने वक्त की सबसे शानदार इमारतों में से एक था जिसकी बुलंदी तकरीबन 45 मीटर 148 फ़ुट थी इसका डिज़ाइन यूनानी मिस्री और लुड्डीइफ़िन तामीर का इम्तज़ाज़ था मकबरे का नीचे का हिस्सा यानि बुनियाद एक बहुत बड़ी मुस्ततील शक्ल की थी जिसमें संग मरमर का इस्तेमाल किया गया था मकबरे का दरमियानी हिस्से में मुख्तलिफ संग तराशी के शाहकार बनाए गए थे जिनमें देवी देवता और जंगी मनाजिर और जानवरों के मुजस्मे शामिल थे मकबरे का ऊपरी हिस्से में एक एहरोमी ढांचा बनाया गया था जो इस वक्त की मिसरी ऐसी मुतासर था मकबरे की चोटी पर मोजविलस और आर्टिमिसिया का एक शानदार मुजस्मा नस्ब था जो कि चार घोड़ों वाले रथ में खड़े थे मोजविलस का मकबरा अजयबात में क्यों शामिल था मोजविलस का मकबरा अपनी गैर मामूली ऊंचाई बेमिसाल फिन तमीर और शानदार संतराशी की वजह से क़दीम दुनिया के साथ अजायबात में शुमार हुआ इस वक्त किसी भी मकबरे को इतने बड़े पैमाने पर और इतनी तफसील के साथ नहीं बनाया गया था यूनानी मअरखीन और सयाहों ने इसकी शान व शौकत को देखकर इसे एक हैरत अंगेज़ अजूबा करार दिया मोजविलियन की तबाही कैसे हुई सदियों तक ये मकबरा अपनी शान के साथ खड़ा रहा लेकिन मुख्तलिफ़ कुदरती आफात और इंसानी हमलों ने इसे नुकसान पहुँचाया बारहवें और पंद्रहवें सदी के दरमियान आने वाले शदीद जल्जलों ने इसकी बुनियादों को हिला दिया और आहिस्ता आहिस्ता ये गिरने लगा 1522 में जब सलीबी जंगों के दौरान जून के नाइट्स ने इस इलाके पर कब्जा किया तो उन्होंने इस मकबरे के बच जाने वाले पत्थरों को अपने कले की तामीर में इस्तेमाल कर लिया आखिरकार वक्त गुजरने के साथ साथ ये मुकम्मल तौर पर मिट्टी में दफन हो गया आज के दौर में मकबरे का क्या हाल है आज मोजविलस के मकबरे के कुछ बच्चे खींचे आसार तुर्की के शहर बोदरम में देखे जा सकते हैं जो पत्थर और मुजस्मे बच गए थे उन्हें ब्रिटिश म्यूजियम लंदन में महफूज कर लिया गया है जहां सयाह उनकी शानदार कारीगरी को देख सकते हैं तो दोस्तों ये थी मोज़विलिस के मकबरे की मुकम्मल दास्तान जो अपनी तामीर फनकाराना अजमत और हैरत अंगेज कहानी की बदौलत कदीम दुनिया के साथ अजायबात में शामिल हुआ ये एक ऐसी यादगार थी जो न सिर्फ अपने दौर की बेहतरीन तामीराती महारत का नमूना थी बल्कि इसने आने वाली नस्लों के लिए फिन तामीर का एक नया म्यार कायम किया अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल ए ऐसे नॉन स्टॉप नॉलेज को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि अब तक मजीद ऐसी दिलचस्प और मालूमती वीडियोज पहुंचती रहे मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज